सेवंथ क्लास जोड़ाया तो तमनी थी आज ना से कई कई प्रकार की एक्टिविटीज स्कूल में कर अंगे बातचीत करिए कौन सी क्लास में है आप और आज के दिन आपने कौन कौन सी एक्टिविटीज की है गुड मॉर्निंग एवरी वन आज हमने एक्टिविटीज़ की है फायलिस कुकिंग इन फर्स्ट थ्री लेक्चर्स में और ब्रेक के बाद हमने सारे टीचर्स को डिस्ट्रीब्यूट की है हमने चॉकलेट्स और जो हमने बनाया था वो और आफ्टर द ब्रेक वी वेंट टू द ऑडिटोरियम टू प्ले सम सम्रेन गेम्स एंड वी स्टार्ट प्लेंग एज नोन एज द कप गेम सो दैट्स वट वी डिड क्या आप जानती है कि आज का जो डे है चिल्ड्रस डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है टुडे इज़ जवाहरलाल नेहरू बर्थ डे बच इज़ आल्सो द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया दैट्स व्हाई इट्स एंड ही लव चिल्ड्रन दैट्स व्हाई ही मेड दिस डे स्पेशल फॉर द चिल्ड्रन आज आपने कौन कौन सी एक्टिविटीज़ करी है

Uh, आप हमने जो अभी देखा कि बच्चों बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं खूब डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज बच्चों ने की है तो आज का ये जो डे है चिल्ड्रेंस डे तो ये सेलिब्रेट करना के लिए ये जो ख्याल है आपके मन में कैसे आया और बच्चों ने अभी अभी कौन कौन से एक्टिविटीज दी फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये बताना चाहूँगी कि हम लोग ट्वेंटी एथ नवम्बर यूनिवर्सल चिल्ड्रेंस डे मनाया जाता था बट आफ्टर द डेथ ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू उनकी बर्थ एनिवर्सरी पर इस डेट को शिफ्ट किया गया एंड दैट इज़ द फोर्टीन ऑफ नवंबर जो हम हर साल चिल्ड्रेंस डे के रूप में मनाते हैं आज एज अ लोक प्रोविडेंशियल इंटरनेशनल स्कूल हमने इस चीज़ में आज हमने बच्चों के लिए बैगलेस डे किया विदाउट बैग्स वो लोग सब आए हैं और दे आर एन्जॉइंग अ लॉट टुडे एंड हमने प्री प्राइमरी टू फाउंडेशनल लेवल अप टू सेकेंड स्टैंडर्ड हमने बहुत सारे गेम्स उनके लिए ऑर्गेनाइज़ किए फनी मूवीज चल रही है वन एंड टू में एंड वो लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं देन कम टू द थ्री टू फाइव उन लोगों के फ्रूट चाट एक्टिविटी रखी देन आज रियलाइज़ हुआ देखने के बाद में कि थ्री टू फाइव के बच्चे जो हमको लगता है कि छोटे हैं बट स्टिल उन्होंने भी जो फ्रूट चाट बनाया है वो देखकर लगा कि ना इट्स माइंड ब्लोइंग मतलब क्रिएटिविटी लाइक फ्लाइंग इन द स्काई इट्स लाइक दिस एंड सिक्स टू टेन की तो मैं क्या ही बात करूँ उन लोगों ने फायरलेस कुकिंग का उनको एक्टिविटी दिया था टेंथ स्टैंडर्ड जिनके ऊपर इतना अभी पढ़ाई का प्रेशर है कि बोर्ड्स आ रहे हैं फ्री भी चलने चल रहे हैं उनके स्टिल उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया विथ फुल ऑफ एंथजियाजम और आप बिलीव ही नहीं कर सकते इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें डिशेज बनाई हैं जैसे घेवर कचौरी मतलब इट्स वेरी डिफ़िकल्ट एंड द टेस्ट वॉज ऑल्सो ऑसम एंड फुल डिश विथ पनीर की सब्जी पराठा एंड लस्सी शेक्स मैनी मोर थिंग्स मतलब वो मैं आपको एक एक बताऊँगी तो बहुत लंबा टाइम निकल जाएगा इतना सारा बच्चों ने बनाया है और आज उनकी जो क्रिएटिविटी सामने आई कि पढ़ाई तो होती ही है हर स्कूल में पढ़ाई होती है बट पढ़ाई के साथ जो कोक्रिकुलर एक्टिविटीज से जो उनकी स्किल्स बाहर आती है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन टूडेज जेनरेशन बच्चों को बाहर का माहौल नहीं मिलता है उसकी वजह से बच्चे काफ़ी कुछ लोग बहुत टैलेंटेड होके भी उनका टैलेंट बाहर नहीं आता है तो इन एक्टिविटीज़ के ज़रिए बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं और उनकी लाइफ में आगे ये सब स्किल्स भी कहीं ना कहीं उनको काम आएंगे अपार्ट फ्राम दिस चिल्ड्रेंस डे हम लोग हम लोग एनुअल फंक्शन करते हैं एनुअल फंक्शन करने का मकसद एक ही है स्कूल का कि इट इज़ कंपल्सरी इट इज़ मैंडेट्री फॉर ऑल द स्टूडेंट्स हम लोग किसी को भी नहीं बोलते हैं कि आपको पार्ट नहीं करना है हर पेरेंट के लिए ये एक ड्रीम होता है कि मेरा बच्चा स्टेज पर जाए और कुछ तो करे मतलब अगर सपोज किसी बच्चे को डांस नहीं आता है तो हमारे टीचर्स इतने मतलब केपेबल हैं कि हर बच्चे को एक बार तो उसके पेरेंट को खुश कर देते हैं कि नहीं भाई हाँ उनके बच्चे ने कुछ किया और आज हर पेरेंट यही चाहता है कि मेरा बच्चा स्टेज फेयर जाए उसका और एनुअल डे और ये करने का मतलब ही यही है कि स्टेज फेयर वगैरह बच्चों का कम हो और थ्रूआउट द ईयर हमारी स्कूल में पढ़ाई के साथ में करिकुलर एक्टिविटीज़ कंटिन्यूसली चलती रहती है बच्चों के डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए થેન્ક યુ તો ખૂબ સરસ મેં પણ અમારી ટીમ સાથે જ્યારે સ્કૂલમાં વિઝિટ કરી ત્યારે ખરેખર મેં પણ ખૂબ એન્જોય કર્યું બધા ચિલ્ડ્રન્સ સાથે એ લોકો જે અલગ અલગ ગેમ્સ રમતા હતા અને સાથે સાથે જે કંઈ ડીશ બનાવી છે એમને એ અમને પણ ઘણી ઘણી વારંવાર આવી અને એકદમ જ એ બધું ટેસ્ટ કરાવી જતા હતા ત્યારે એમ કે ખૂબ અમે જોયું કે બાળકોએ આજનો દિવસ છે એ તમારા લોકોને તમારા બધા મેનેજમેન્ટ સાથે ખૂબ સરસ રીતે એન્જોય કર્યો છે તો જે રીતે આજે આપણે ખબર ગુજરાત સાથે અને લોકો સ્કૂલ સાથે મળીને ચિલ્ડ્રન્સ ડે જે લોકો સુધી પહોંચાડ્યો છે તો એવી જ રીતે આગળની જે એક્ટિવિટીઝ છે કે આપણા સ્કૂલના ફંક્શન્સ છે એ દરેક પર આવી અને બાળકો જે ખૂબ સરસ મજાની રીતે પ્રેઝન્ટ કરે છે તો એમને પણ આપણે ચોક્કસથી આગળ નિહાળીશું થેન્ક યુ